18 वेबसाइट हर कंटेंट क्रिएटर को पता होना चाहिए। नंबर 1 है एडोबी पॉडकास्ट। यहाँ आप किसी भी खराब से खराब मोबाइल से रिकॉर्ड की हुई वॉइस को यहाँ पर अपलोड करके सेकंडों में माइक जैसा प्रोफेशनल बना सकते हो। नंबर 2 वेबसाइट है इंडिया मीम टेम्पलेट। यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम की सारे वायरल मीम HD क्वालिटी में मिल जाएगी, जिसे आप इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। नंबर 3 वेबसाइट है माई स्टैंड। यहाँ आपको सारे वायरल साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, जिन्हें हर बड़े क्रिएटर यूज करता है। वीडियो अगर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो सब्सक्राइब कर लेना।